एक डायोड लगा हुआ होता है जो कि हाफ वेव रेक्टिफायर डायोड है IN4007। ये क्या करता है, 230 वोल्ट आप इनपुट में देते हैं RMS, बट वो डायोड इसको हाफ वेव रेक्टिफायर में आउटपुट में देता है, तो उसका आउटपुट VM/2 हो जाता है। मतलब इसका फॉर्मूला एग्जैक्ट मुझे याद नहीं, मैं आपको बाद में बता दूंगा। सिंपली यहाँ पे आपका वोल्टेज मोटा मोटी आधा के आसपास पहुँच जाता है। एक सेकेंड, मैं आपको बुक से देख करके बता सकता हूँ, अगर मुझे एक सेकेंड देंगे, मुझे फॉर्मूला अभी याद नहीं है। एक सेकेंड।